वायु में मिला जलवाष्प शीतल पदार्थों के संपर्क में आने से संघनन कॉन्डेंसेशन के कारण औसांक तक पहुंचता है। जब वायु का ताप औसांक से नीचे गिर जाता है, तब जलवाष्प पानी की बूंदों अथवा ओलों के रूप में धरातल पर गिरने लगता है। इसी को वर्षा कहते हैं। किसी भी स्थान पर किसी निश्चित समय में बरसे हुए जलकणों तथा हिमकणों से प्राप्त जल की मात्रा को वहां की वर्षा का माप कहते हैं। गर्मी के कारण उत्पन्न जलवाष्प ऊपर आकाश में जाकर फैलता है एवं ठंडा होता है। अतः जैसे जैसे वायु ऊपर उठती है, उसमें जलवाष्प धारण करने की क्षमता कम होती जाती है, यहां तक कि अधिक ऊपर उठने से वायु का ताप उस अंक तक पहुंच जाता है जहां वायु जलवाष्प धारण कर सकती है। इससे भी कम ताप हो जाने पर जलवाष्प जल कणों में परिवर्तित हो जाता है। इसी से बादलों का निर्माण होता है। फिर बादल जल के कारण धरातल पर बरस पड़ते हैं।